जय हिंद। माननीय लेफ्टिनेंट जनरल विकास लखेरा, अति विशिष्ट सेवा मेडल, सेना मेडल, महानिदेशक असम राइफल्स, यहाँ उपस्थित आदरणीय अधिकारीगण एवं सेवानिवृत्त होने वाले अभिनंदनीय सैनिकों तथा उनके परिवारगणों का मैं आज के इस सम्मान समारोह में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के इस सम्मान समारोह में हमारे बीच इस महीने सेवानिवृत्त होने वाले 21 सैनिकों के 46 परिवारगण भी उपस्थित हैं। मैं उनका भी इस समारोह में तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूँ। कृपया जोरदार तालियों से हमारे बीच उपस्थित परिवारगणों का स्वागत करें। इस महीने सेवानिवृत्त होने वाले सैनिकों में सुपरएनुशन पेंशन के 43 और प्री मैच्योर पेंशन के 48 कुल 81 सैनिक एवं असैनिक कर्मचारी हैं, जिसमें आज के समारोह में 25 जेसीओ साहिबान एवं 50 अन्य पद कुल 75 सैनिक उपस्थित हैं। अब मैं माननीय महानिदेशक महोदय से अनुरोध करता हूं कि वो अपने कर कमलों से यहाँ उपस्थित सेवानिवृत्त होने वाले सैनिकों को पेंशन डॉक्यूमेंट फोल्डर एवं प्रशंसा पत्र प्रदान कर सम्मानित करें। माननीय महानिदेशक महोदय, असम राइफल्स। मैं एक एक करके आप लोगों का नाम पुकारूंगा और आपसे अनुरोध है कि आप मंच पर आकर महानिदेशक महोदय से अपना फोल्डर एवं प्रशंसा पत्र ग्रहण करें। सर्वप्रथम सूबेदार मेजर विमल देव वर्मा, 8 असम राइफल्स। दर्शक गणों से निवेदन है कि वो अपनी तालियों के साथ रिटायर होने वाले सैनिकों का स्वागत करें। सूबेदार मेजर लालू राम, हेडक्वार्टर 25 सेक्टर AR। सूबेदार सुरेश चंद्र पाठक, 7 असम राइफल्स। सूबेदार खैटी रॉय, 12 असम राइफल्स। सूबेदार इंद्रदेव वर्मा, 23 असम राइफल्स। सूबेदार नजीम अली खान, 32 असम राइफल्स। सूबेदार महेश चंद्रा, 40 असम राइफल्स। सूबेदार रामचंद्र साहू, 45 असम राइफल्स।
सुबेदार जयप्रकाश यादव, हेडक्वार्टर IGR साउथ। सुबेदार रामनिवास पासी, ARTC NS। नायब जितेंद्र सिंह देश, 9 असम राइफल्स। नायब हरी सिंह देश, 17 असम राइफल्स। नायब लीलाकांत सैकिया, 19 असम राइफल्स। नायब रणवीर सिंह, 22 असम राइफल्स। नायब मटवर सिंह, 37 असम राइफल्स। नायब मुनिन तामुली, 42 असम राइफल्स। नायब पूरन सिंह, 42 असम राइफल्स। नायब गुप्ता बोरी, 43 असम राइफल्स। नायब आनंद सिंह कार्की, ARTC NS। नायब शंकर तालीकोटी, नंबर 2 वर्कशॉप AR।
नायब अरविंद कुमार झा, हेडक्वार्टर DGAR। नायब N Kulachandra Singha, 3 Assam Rifles। Warrant Officer Kulwant Singh, 1 Assam Rifles। हवलदार दल बहादुर थापा, 13 Assam Rifles। हवलदार कलेक्टर सिंह, 14 Assam Rifles। हवलदार भगवान राम, 26 Assam Rifles। हवलदार सुचन हांडी, 37 Assam Rifles। हवलदार प्रकाश PR, 39 Assam Rifles। हवलदार रामा सुब्बू जी, हेडक्वार्टर IGR साउथ। हवलदार जगदीश चंद यादव, हेडक्वार्टर IGR ईस्ट। हवलदार आशीम शोमे, हेडक्वार्टर IGR ईस्ट। हवलदार अयोध्या प्रसाद शर्मा, हेडक्वार्टर 6 सेक्टर AR।
हवलदार सुदामा प्रसाद, हेडक्वार्टर DGAR। Rifleman Dilip Thapa, 2 Assam Rifles। Rifleman Roja Didin Mia, 11 Assam Rifles। Rifleman Trilok Ram, 25 Assam Rifles। Rifleman Vijay Kumar Chaudhary, 27 Assam Rifles। Rifleman Bhuvan Bahadur Rana, 29 Assam Rifles। Rifleman Bhagwan Baitha, 31 Assam Rifles। Rifleman Amulya Dev Verma, 40 Assam Rifles। Of premature retirees, Subedar Babul Chandrasil, 30 Assam Rifles। Nazudar Tarbam Tanu Singh, 7 Assam Rifles।
Navidar Ram Vishnu Prasad, 30 Assam Rifles. Warrant Officer Sanil Kumar B, 1 Assam Rifles. Warrant Officer Dheer Kumar Ale, 1 Assam Rifles. Havaldar Tomba Singh, 1 Assam Rifles. Havaldar Sarvesh Kumar, 13 Assam Rifles. Havaldar Partiman Limbu, 25 Assam Rifles. Havaldar Ningam Bam Jiten Singh, 31 Assam Rifles. Havaldar Rajpal Singh, 31 Assam Rifles. Havaldar Govind Singh Bhakuni, 39 Assam Rifles. Havaldar Atang Sanen, 41 Assam Rifles. Havaldar Dawa Sharing Tamang, 42 Assam Rifles. Havaldar Tika Bahadur Chhatri, 44 Assam Rifles.
हवलदार राजपाल सिंह 46 असम राइफल्स। Hands up. हवलदार मोहम्मद अब्दुल रज्जाक 46 असम राइफल्स। राइफलमैन एन गंगो लोथा 6 असम राइफल्स। Hands up. Hands up. राइफलमैन गोविंद कुमार 10 असम राइफल्स। Hands up. Hands up. राइफलमैन असीम कंडोलना 10 असम राइफल्स। Hands up. Hands up. Hands up. राइफलमैन सुधीर 20 असम राइफल्स। Hands up. Hands up. Hands up. राइफलमैन जॉयमोहन केवी 21 असम राइफल्स। Hands up. राइफलमैन एल खैजी 23 असम राइफल्स। Hands up. Hands up. राइफलमैन शिवो परमे 21 असम राइफल्स। Hands up. राइफलमैन बलदेव सिंह 25 असम राइफल्स। राइफलमैन बिरसा तिर्की 25 असम राइफल्स। Hands up. राइफलमैन अरुण बारला 35 असम राइफल्स। Hands up. Yes.
Rifleman Hoto Azumi, 39, Assam Rifles. Hands up. Rifleman Choi Gang Wongam, 39, Assam Rifles. Hands up. Rifleman G. Biak Sanga, 41, Assam Rifles. Hands up. Rifleman Vijay Kumar Oja, 42, Assam Rifles. Hands up. Hands up. Rifleman Mahananda Chakma, 46, Assam Rifles. Hands up. Hands up. Rifleman Shiv Kumar, ARTC and S. Hands up. Hands up. Rifleman RC Brahma Narzari, number 3 workshop. Hands up. Hands up. Hands up. धन्यवाद महानिदेशक महोदय। माननीय महानिदेशक महोदय, शुभ प्रभात, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले आप सबसे निवेदन है कि आप सारे अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाइए। और मैंने ये इसलिए बोला क्योंकि हमारे दो साथी नायब सूबेदार गुरुंग साहब और राइफलमैन जीडी रंजीत सिंह कश्यप, ये दोनों वीर गति को प्राप्त हुए मणिपुर में। ये दोनों 33 असम राइफल के थे। नायब सूबेदार गुरुंग साहब का नौकरी 39 साल हो गया था और उन्होंने अगले 1 साल के अंदर पेंशन आना था। उनकी धर्मपत्नी से मैं मिला, कल शाम को मिला, उससे पहले भी मिला। तो मैं चाहता हूं कि 1 मिनट के लिए आप सारे आंख बंद करके उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करें। मे गॉड ब्लेस देयर सोल्स, क्योंकि वो हमारे साथी थे और आप लोग सारे भी असम राइफल के परिवार से अपनी नौकरी करके अपने घर जाएंगे 31 तारीख के बाद। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है और कि आप सच्चे मन से उनके परिवार की शांति के लिए 1 मिनट प्रार्थना करें। बैठ जाइए। सबसे पहले आप सबका
हेडक्वार्टर डीजी असम राइफल्स में स्वागत है। इसके साथ साथ मैं आप सबको आपकी सर्विस के लिए असम राइफल और देश की के प्रति जो आपने सेवा दी है उसके लिए पूरे समस्त असम राइफल परिवार की ओर से नमन करता हूँ। दूसरा, आपके आने वाले भविष्य में मे योर फ्यूचर बी ब्राइट। आप जा रहे हैं अपनी नौकरी पूरी करके। कुछ साथी हमारे अपनी पूरी नौकरी होने से पहले किसी कारणवश प्रीमेच्योर रिटायरमेंट जा रहे हैं, और मैं अच्छी तरह समझता हूँ कि परिवार की मजबूरी होती है या किसी को पर्सनल प्रॉब्लम होती है। तो आप सब जो हैं वो बधाई का पात्र हैं कि आप एक अच्छी नौकरी करके अपने अपने घर सकुशल जा रहे हैं। मैं आपके परिवार के जो सदस्य इधर आए, द फैमिली मेम्बर्स आर सिटिंग देयर, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप आए और आप आज यहाँ के आपने अपने पति, हस्बैंड, आपके फादर, पिता, ब्रदर, जो भी है, चाचा, दादा, उनके साथ आप खड़े हैं। और क्योंकि आपने उनका पूरी नौकरी में आपने साथ दिया है, यू सपोर्टेड देम व्हाइल दे वर इन सर्विस, आप सबको भी बहुत बहुत बधाई हो, कंग्रेचुलेशंस टू यू कि आपके हस्बैंड, आपके पति आपके पास वापस परिवार में बिल्कुल अच्छी तरह वापस आ रहे हैं। और क्योंकि आप हमारे साथ हैं, मैं चाहता हूँ हमारे जो साथी आगे बैठे हैं अपने परिवार के लिए एक बार जोर की ताली मारें। जब मैं कुछ बात कर रहा था तो मुझे इस बात का बड़ा दुख हुआ कि हमारे हेडक्वार्टर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने मेरे को बोला, साहब मैं पहली बार अपनी पूरी नौकरी में हेडक्वार्टर डीजी असम राइफल आया। ये हमारा गढ़ है, ये हमारा मुख्यालय है, और हमारे टोटल 66,000 सोल्जर्स हैं, और उनमें से मुझे लगता है कि 10,000 या 12,000 लोगों ने ये देखा होगा। कई लोग इधर पहली बार आए हैं, कई बार की फैमिलीज पहली बार आई हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि खासकर कर्नल जीएस कि अगर हम कुछ ऐसा प्रोग्राम शुरू करें कि जो हमारी ट्रेनिंग, हमारे रिक्रूट्स हैं, कि अपनी ट्रेनिंग के दौरान हम उनको बैचेस में हेडक्वार्टर डीजीआर ला सकें, और हेडक्वार्टर डीजीआर में उनका 2 दिन का एक कैप्सूल चलाएं, ताकि हमारे इतिहास से लेके हमारा हेडक्वार्टर कैसा है, रिकॉर्ड ब्रांच कैसे काम करती है, इसके प्रति उनको जागरूक करें। आप लोगों के साथ तो नहीं कर पाए, समय था, पर नई पीढ़ी के साथ हम नई शुरुआत कर सकते हैं। जब आप लोगों से बात करता हूँ तो सीखने को बहुत कुछ मिलता है, और सीखने को ये मिलता है कि मैंने अपनी नौकरी में 36 साल की नौकरी में मैंने क्या नहीं किया। और कई बार ऐसा लगता है कि आप लोगों ने जो भी मुश्किल झेली हो नौकरी के दौरान, क्योंकि जवानी में जब आप आते हो तो कोई चीज़ मुश्किल नहीं लगती, सब अच्छा लगता है। और जब हम थोड़ा उम्र में बड़े हो जाते तो हम पीछे देखते तो हमें लगता है कितनी मुश्किल थी। हम पेट्रोलिंग जाते थे, जंगल में घूमते थे, बड़ा मुश्किल टाइम था। पर जब आप उस समय थे तो वो कभी मुश्किल लगा ही नहीं, क्योंकि जो जवानी का जज्बा होता है ना, 20, 21, 23, 22, 24 साल, 25 साल, इसमें इंसान कुछ भी कर सकता है। ये सिर्फ जब हम अपनी नौकरी में आगे बढ़ते हैं और अपनी उम्र में आगे बढ़ते हैं तो हमें लगता है अरे कितना मुश्किल है, कितना कष्ट है। आज भी आप असम राइफल ट्रेनिंग सेंटर और स्कूल जाएंगे, वहाँ के नए रिक्रूट्स जो हमारे ट्रेनिंग कर रहे हैं उनसे बात करेंगे, उनको देख के लगता है कि ये इसमें कितना ज़्यादा एनर्जी है, और वो बिल्कुल अपने भविष्य के प्रति देखता है कि मैं किस पलटन में जाऊंगा, मैं कैसी नौकरी करूंगा। वो ये सोचता नहीं कि मेरे को पेट्रोलिंग जाना पड़ेगा, मेरे को मुश्किल होगी या कई बार छुट्टी नहीं मिलेगी। वो ये सोचता है नहीं साहब कौन सी पलटन में जाऊंगा, तनख्वाह कब शुरू होगी मेरी पूरी, फिर मैं अपने गांव जाऊंगा वापस, फिर मेरा स्वागत होगा, और फिर मेरे बाबा जो है उनकी नाक ऊंची होगी। सो उसके में आशा होती है। और जब हम रिटायरमेंट जा रहे होते हैं, आप सब कुछ कर चुके होते हैं, आपकी शादी हो चुकी होती है, आपके बच्चे हो गए, आपके बच्चों की शादी हो गई, आप दादा हो गए, ठीक है, पर फिर भी आप चाहे शरीर से आपकी उम्र हो गई,
पर आप चाहते हैं कि आप फिर भी जवान लगे, तो आप अपनी मूछें जो हैं वो सफ़ेद नहीं होने देते, क्योंकि आप जब शीशे में खड़े होते हैं यू वांट टू लुक यंग। पर इसके बाद आपको लगता है कि आप आराम करेंगे। फौजी होने के नाते, वर्दी पहनने के नाते आप आराम नहीं कर सकते। ये आपके जो खून में आप खाली नहीं बैठ सकते हो, और यहीं से आपकी दूसरी पारी की शुरुआत होगी। एंड फॉर फैमिलीज, अब आप में से किसी को हिंदी आता है पूरा, कईयों को नहीं आता है समझना, तो मैं ये बोलूँगा कि आपके हस्बैंड घर वापस आ रहे हैं, आपके साथ रहेंगे, पर आपको इनकी आदत नहीं है। नो, दे हैव नॉट स्टेड इन द फैमिली फॉर लॉन्ग टाइम। ये लोग घर में 2 महीने छुट्टी आता है, 15 दिन छुट्टी आता है, फिर चले जाता है। अभी आप इनको अच्छी तरह जानते भी नहीं हो। ये लोग हुक्म देते हैं और हुक्म लेते हैं। अब जब इनके पास काम नहीं होगा तो दे विल ऑर्डर यू, आपको हुक्म देंगे ये लोग। तो आप लोगों को तैयार रहना है, ठीक है, क्योंकि आपको तैयार रहना है कि आपको शुरू के 1-2 महीने जो ये बोलेंगे उसका बात सुनना है। जो बच्चे हैं आपको भी डिसिप्लिन होना पड़ेगा, क्योंकि आपके फादर लोग आपको छोड़ेंगे नहीं ऐसे। शुरू में 15-20 दिन छोड़ देंगे, उसके बाद फिर ये लोग बोलेंगे देर तक क्यों सोते हो, खाना टाइम पे खाओ, मोबाइल मत देखो, टीवी को बंद करो, क्योंकि काम नहीं है कुछ करने को। तो आपने तब भी इनका साथ देना है। और उसके बाद अब 1-2 महीने के बाद इनको बोलना है कि भाई अभी घर से बाहर निकलो थोड़ा और कुछ काम करना शुरू करो। और काम सिर्फ पैसे के लिए नहीं होता है, काम समाज में अपने को एक्टिव रखने के लिए, टू बी फिट योरसेल्फ। और आपकी सोसाइटी में अभी CO अपना सुबेदार मेजर 23 पिछले महीने रिटायरमेंट गए, तो उनका YouTube में वीडियो देखा मैंने कि पूरा गांव, पूरा बस्ती उनको, पिथौरागढ़ के हो, तो उनके स्वागत करने आ गया। ऐसा लग रहा था कि शादी हो रही है। शायद आप वापस जाएं तो आपके परिवार वाले, आपके चाचा ताऊ लोग आएंगे, भाई कैसे थी ज़िंदगी तुम्हारी, क्या था। तो शुरू में तो बहुत अच्छा लगेगा, पर धीरे धीरे आपको भी पता लगेगा कि आप अकेले ही हो और आपको कुछ ना कुछ करना है। अगर जब तक आप शरीर को चलाते रहोगे आप चलते रहोगे। तो इसलिए आप लोग योगदान दे सकते हैं समाज के प्रति। आप अपने गांव में, अपने देहात में, अपने शहर में कुछ ना कुछ कर सकते हैं। और जो लड़के हमारे 20, 21, 22 साल में जा रहे हैं, 23 साल में जा रहे हैं, कुछ से मैंने बात की, कईयों के पास प्लान तैयार है। एक लड़का दुबई में जा रहा है, कहाँ भी दुबई वाला बंदा, केरला, हाँ वारंट ऑफिसर खड़ी हुई है। अब दुबई में मैंने पूछा क्या करने, बोला था कंस्ट्रक्शन, प्रॉपर्टी एंड कंस्ट्रक्शन। अब दुबई में तो हम नहीं आ सकते, पर एक सपना है। दूसरा कहाँ गया हमारा, ग्रेटर नोएडा, प्रॉपर्टी डील, हाँ ये भी प्रॉपर्टी डीलिंग, ही विल स्टार्ट प्रॉपर्टी डीलिंग। रबर प्लांटेशन, देव बर्मा ना, जेसी साहब नहीं, राइफलमैन GD, इनके रबर के प्लांटेशन है। और मैं हर दिन का कमाई 4,000 रुपये, प्लान तैयार है पूरा। कईयों के बच्चे की शादी हो गई है, कईयों के बच्चों की शादी दिसंबर में होनी है। दिसंबर में किसकी हो रही है, बेटी, हाँ आपकी। सो आप देखो, आप सबके प्लान तैयार है। एंड 41, 42, 43 ईयर्स कुछ नहीं होता है। समाज में, सोसाइटी में आपका इज्जत इसलिए है क्योंकि आप कुछ हो। अगर आपकी नौकरी है, लोग आपको इज्जत से देखेंगे। अगर आपके पास पैसा है, समाज आपको अच्छी तरह देखेगा। अगर आप किसी के लिए कुछ करते हो, समाज आपकी इज्जत करेगा। सो आपको 3 चीज़ें चाहिए। आपके पास रोटी की कमी नहीं होगी, आपके पास कपड़े की कमी नहीं होगी, और आपके पास मकान की कमी नहीं होगी। मतलब किसी भी इंसान को जिंदा रहने के लिए रोटी, कपड़ा और मकान चाहिए। आपके पास सब कुछ है, क्योंकि असम राइफल ने इस बात को यकीन कराया कि मेरा बेटा, क्योंकि असम राइफल तो माँ है आपकी, कि मेरा बेटा मेरी सेवा करके गया, तो मैं बदले में इसके भविष्य को तो पूरी तरह से सिक्योर करूँगी। वो आपकी जो आपकी नौकरी थी उसके प्रति उसका दायित्व था, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि आपको पेंशन मिले।
तो वो उसने किया, अपना फ़र्ज़ निभाया। अभी आपको अपना फ़र्ज़ निभाना है अपने प्रति और अपने परिवार के प्रति। आप लोग असम राइफल के नुमाइंदे भी हो। असम राइफल हमारी फ़ोर्स, हर फोर्स की एक नियति होती है और एक किस्मत होती है, और हर फोर्स इसलिए जानी जाती है क्योंकि उसके माथे में एक निशान होता है, उसका एक रोल होता है और उसका एक इतिहास होता है। असम राइफल का इतिहास, आप लोगों की उम्र 60 साल जो जाने वाले हैं, जो यंग लोग हैं उनकी 40, 41, 42, 43 साल, आपसे कई कई साल पहले असम राइफल थी। 1917 में असम राइफल पैदा हुई थी असम राइफल के नाम से, पर उससे भी 90 साल पहले हम पैदा हुए थे कछार लेवी के नाम से। फिर हमारी फर्स्ट असम राइफल, सबसे पुरानी पलटन 3 असम राइफल है, जिसका नाम था लुशाई हिल मिलिट्री पुलिस। फिर हमारी बनी 1 असम राइफल। 1 असम राइफल का नाम था नागा हिल मिलिट्री पुलिस। इसी तरह नाम बदला, फिर हमारा नाम पड़ा असम मिलिट्री पुलिस। फिर 1917 में जाके हमारा नाम बदली हुआ असम राइफल्स। ये निशान भी हमारा बदली होता रहा। तो बदलाव ही एक चीज़ है जो आपके साथ होगी। आप अपनी जवानी की शादी की फ़ोटो देखिए, अपनी और अपनी वाइफ की, और अपने बच्चों को दिखाइए, तो बच्चे बोलेंगे आप हो ये, क्योंकि बच्चे आपको मानेंगे नहीं कि आप कभी इतने अच्छे, सुंदर, बढ़िया और जवान थे। बच्चे आपको हमेशा बोलेंगे अरे माता पिता है, ये तो बूढ़ा ही पैदा हुआ था। पर आपकी फ़ोटोग्राफ देखो पुराने ज़माने की, और आप कई बार देखते भी होंगे अपने, आजकल तो मोबाइल हैं। आप अपने इतिहास को, अपने पर्सनल इतिहास को क्यों देखते हो? क्योंकि आपको खुशी मिलती है। उसी तरह जब आप असम राइफल के इतिहास को देखते हो तो गर्व महसूस होता है। तो आप सारे के सारे असम राइफल के नुमाइंदे हो। हमारी फोर्स को ईश्वर का बहुत आशीर्वाद भी है, पर क्योंकि हम ऐसे समय में जी रहे हैं जहाँ पे हमें सिर्फ बुराई दिखती है, तो हमें सिर्फ बुराई नज़र आता है। एक दुआ है कबीरदास का, ब्रिगेडियर एडम साहब, अगर मैं गलत हूँ, आप गोरखपुर के, आपको पता होगा, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिला। When I went outside to look for bad, मुझे कोई, I found nobody who was bad. पर अगर जब अपने अंदर देखता हूं मैं, तो मुझे सब बुराई नजर आती है। मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूंगा, जब आप जाएं, आपकी वफादारी असम राइफल के प्रति है, किसी इंसान के प्रति नहीं है, अपनी फोर्स के प्रति है। फोर्स थी, फोर्स है, फोर्स रहेगी। फोर्स नाम विल ऑलवेज रिमेन टिल द टाइम इंडियन आर्मी है, भारत है और यूनिफॉर्म है। इसका नाम शायद बदल जाए, इसका एक बच्चे का नाम घर में आप प्यार से राजू बोलते हो, असली नाम उसका राजेंद्र होता है, ठीक है। शायद वाइफ आपका नाम कुछ और चेंज कर देती है, कोई वाइफ आपको ए जी बोलती है, सुनो जी बोलती है, कोई राजू का रज्जो कर देगी। तो आपके कई सारे नाम हैं। फौज आपको हौलदार भी लगा देती है आगे, या राइफलमैन जीडी बोलती है, या नायब सूबेदार सूबेदार। सो आपकी आइडेंटिटी, आपकी पहचान एक नहीं है। आप एक पिता भी हो, आप एक सैनिक भी हो, आप एक बेटे भी हो, और हर रोल अलग अलग है। बेटा आपसे कुछ और चाहता है, बेटी आपसे कुछ और चाहती है, वाइफ एक्सपेक्ट समथिंग एल्स फ्रॉम यू, वो कुछ और चाहती है, और असम राइफल आपसे कुछ और चाहती है। तो एक इंसान कितने सारे रोल निभा रहा है, और फाइनली आप इंसान हो, जो आपका धर्म है एक सैनिक का। और जिसको यूनिफॉर्म पहनने को मिलती है, उस पर ईश्वर का आशीर्वाद है। कॉमन पीपल डोंट गेट टू वेयर यूनिफॉर्म। इंडिया में 140-45 करोड़ लोग हैं, असम राइफल में 66,000 है। हमारी भर्ती में आज भी ब्रिग पर्स साहब, ये जो हमारा ट्रेडमैन का भर्ती हुआ था, कितना एप्लीकेशन आया था और वैकेंसी कितना था? 70। सो आप देखो, 1.25 लाख एप्लीकेशन आया और 70 वैकेंसीज था। तो जब 70 लड़कों को भर्ती होना था, जिन 1.25 लाख लोगों ने अप्लाई किया, हर एक का घर में प्रेयर्स, प्रार्थना हो रहा था कि मेरा बच्चे को नौकरी
मिले। हम लोग भी जब भर्ती हुए, चाहे मैं अफसर हूँ आज, तो मेरे माता पिता ने भी प्रार्थना की। जब आप लोग मिलते हैं मुझे, एक ने मेरे को बोला, साहब मेरा बेटा तैयारी कर रहा है, वो MSc कर रहा है, उसके बाद वो तैयारी कर रहा है इसकी, मेरी बेटी बैंक की अफसर बनने की तैयारी कर रही है। आप सब यू आर होपफुल दैट फ्यूचर विल बी गुड। जो आप पहुंचे हो, आप हमेशा चाहते हो कि मेरा बेटा उससे 2 कदम आगे निकले, या मेरी पीढ़ी आगे निकले। उसी तरह हम लोग भी हैं। नोबडी इज बॉर्न ऑफिसर, कोई पैदा होके नहीं आता है। परिवार का आशीर्वाद होता है, मेहनत होती है, और फिर फौज आपको उस सांचे में ढालती है। तो जब भी आप आंख बंद करें, आप ईश्वर के प्रति ऑलवेज बी ग्रेटफुल टू गॉड, और टू बिकम अ सोल्जर इज अ ब्लेसिंग। आप सबको ईश्वर का आशीर्वाद है। आपसे बाहर भी मिलूंगा, बात करूंगा ठीक चाय के ऊपर, क्योंकि अभी आप पिछले 1.5-2 घंटे से बैठे हुए हैं यहाँ पे। बस सिर्फ आपको ये बोलना चाहूँगा कि आप उससे बहुत ज़्यादा हो जो आप समझते हो आप हो। अगर हम अपने आप से प्यार ना करें, अपनी इज्जत ना करें, कोई दूसरा से आप अपेक्षा क्यों करते हैं? वाई डू यू एक्सपेक्ट अदर्स टू गिव यू रिस्पेक्ट इफ यू डोंट रिस्पेक्ट योर सेल्फ? सो DG होने के नाते मेरे को भी लगता है कि मेरे पे भी आशीर्वाद है कि मैं हर महीने अपने बहादुर JCO, NCOs, जवानों से मिल सकता हूँ। तो आप लोगों को मेरे को धन्यवाद बोलने का मौका मिलता है। आज से 3-3.5-4 साल बाद मैं भी आप ही की जगह बैठाऊँगा, और मुझे भी कोई यहाँ पे फोल्डर देगा, यहाँ नहीं, जहाँ भी होऊंगा मैं, और मैं भी सर्विसमैन से एक्स सर्विसमैन बन जाऊँगा। जो पीछे लड़के बैठे हैं जिनकी नौकरी बहुत कम है, वो सारे सोच रहे हैं, उनको समझ ही नहीं आ रहा है क्या होता है एक्स सर्विसमैन। पर बेटा चिंता मत करो, तुम्हारा नंबर भी आएगा। सो आपकी इतनी सालों की नौकरी को बहुत बहुत धन्यवाद। एंड हर बार बोलता हूँ, तो रिक्वेस्ट टू वाइफ्स एंड सन्स, और आप लोगों को, जो यूनिफॉर्म आपकी आखिरी सिलाई का यूनिफॉर्म है, इसको फेंकना मत, ठीक है? जब आप जाते हैं यहाँ से, ये भी मैं हर बार बोलता हूँ कि जब आप असम राइफल के हेडक्वार्टर की गेट से जाएं, चाहे आप सिविल ड्रेस में हो, आप जस्ट एक बार मुड़ के जस्ट पे रिस्पेक्ट टू योर ऑर्गेनाइजेशन, योर मदर असम राइफल्स, एक सैल्यूट करिए। आप लोगों का काम है बढ़िया तरह वर्दी को घर में किसी तरह एक बढ़िया हैंगर में पूरे रिबन के साथ, शायद आपके परिवार से कोई दोबारा फौज में नहीं आएगा, बट एटलीस्ट फ्यूचर जनरेशन को पता होना चाहिए कि एक आदमी था जिसने आर्मी में, असम राइफल में नौकरी की। सो ये काम आप पक्का करिएगा। सो दोबारा बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, और उनसे मैं क्षमा चाहता हूँ कि जिनकी जो अपनी वाइफ्स को लाना चाहते थे यहाँ पे, पर एकोमोडेशन की कमी से ना हो नहीं पाया, पर वी आर मेकिंग मोर एकोमोडेशन। हम और 32 गेस्ट रूम बना रहे हैं, और हम चाहते हैं कि हर एक का परिवार कम से कम एक मेंबर इधर आए, और आके आपके आखिरी के 10-15 दिन जो आप यहाँ बिताते हैं फोर्स में, मैं चाहता हूँ कि आप शान से घर जाएं, और आप असम राइफल को वो रूप देखें जिसमें आपको भी गर्व हो। यू शुड फील प्राउड दैट यू आर पार्ट ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद माननीय महानिदेशक महोदय, हमारा मार्गदर्शन एवं हौसला अफजाई करने के लिए। अब कृपया सब राष्ट्रगान के लिए खड़े हो जाएं। राष्ट्रगान शुरू करें। शुभ
आप सभी मेरे साथ 3 बार भारत माता और असम राइफल्स की जय पुकारेंगे। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, असम राइफल्स की, असम राइफल्स की, असम राइफल्स की।